हेलो फ्रेंड्स, अगर आप हाल फिलहाल में कोई टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं रवि मेहरा इस चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। तो गाइस, अगर चैनल पे न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को दबा दीजिए। आपका एक लाइक और सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है एक न्यू वीडियो बनाने के लिए। तो गाइस, चलते हैं नेक्स्ट डाउट सेशन पे। तो सबसे पहला डाउट, और आज वैसे भी कई अच्छे अच्छे डाउट आए हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत अच्छे होने वाली है। तो गाइस, पहला डाउट, अगर एक वर्ड को 2 बार टाइप कर दिया जाए तो क्या होगा? जो वर्ड आपने एक्स्ट्रा टाइप किया है उसे गलत माना जाएगा। कुछ मिस्टेक माफ की जाएंगी नहीं, कोई भी मिस्टेक आपकी माफ नहीं की जाएगी। एसएससी में मिस्टेक्स को माफ करने का क्राइटेरिया है, पर यहाँ मिस्टेक्स को माफ करने का कोई क्राइटेरिया नहीं है। अगर आप टाइप करते करते लास्ट वर्ड पे आकर आपका टाइम खत्म हो जाता है तो क्या होगा? आपको जो वर्ड बीच में छोड़ दिया है उसको मिस्टेक माना जाएगा। लाइन के बाद एंटर दबाना है। ये डाउट आया तो गाइज ये सॉफ्टवेयर पे डिपेंड करता है। कुछ एग्जाम्स में आपका सॉफ्टवेयर सपोर्ट करता है और आपकी लाइन ऑटोमेटिक चलती रहती है, आपको एंटर नहीं दबाना है। तो इसके बारे में जैसे ही आप एग्जाम में जाओगे, पहली लाइन को आप जैसे ही लिखोगे आपको ऑटोमेटिक पता लग जाएगा। इसके बारे में ज़्यादा क्यूरियोसिटी रखने की जरूरत नहीं है। प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा दीजिए सर, ऐसा कमेंट आया। तो गाइज मेरे पास कोई प्रैक्टिस सेट नहीं है। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो मैं एक बुक रिकमेंड कर सकता हूँ जो आप अपनी इच्छा से खरीद सकते हैं। तो बुक का नाम है ज्योति टाइपिंग कॉलेज, जो सस्ती बुक है और अच्छी बुक है, आप चाहे तो खरीद सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या टेस्ट में कोमा, इन्वर्टेड कोमा, फुल स्टॉप काउंट होंगे? तो गाइज अगर आप चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं तो ये स्ट्रोक्स होती हैं, स्ट्रोक्स में काउंट की जाएंगे। बट अगर आप पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं तो ये वर्ड का हिस्सा है, इन्हें अलग से काउंट नहीं किया जाएगा। बट इस बात को समझिए, अगर आपने इन्हें नहीं लगाया या आप इन्हें गलत लगा देते हैं तो ये उस वर्ड को गलत कर देंगी। तो इसका मतलब इनकी गलती करना एक वर्ड की गलती करने जैसा होगा। फिर डाउट है, बैक स्पेस यूज कर सकेंगे सर? तो मिस्टेक तो नहीं होगा, आप बैक स्पेस को यूज कर सकते हैं, इस बारे में आपकी कोई मिस्टेक नहीं होगी। इसके बाद एक बहुत बेहतरीन डाउट किसी ने पूछा कि अगर आपका जो टाइपिंग टेस्ट हो उसमें कोई वर्ड है ऑलरेडी वो मिस स्पेल्ड है तो आपको क्या करना है? तो गाइज आपको अपनी तरफ से कोई स्मार्टनेस नहीं दिखानी है, कोई करेक्शन नहीं करना है, जैसा उसमें दिया गया है वैसा लिखना है। और मैंने एक दो टाइपिंग सीरीज देखी भी थी हाल फिलहाल में, उसमें जानबूझ के गलत शब्द दिए जाते थे ताकि बच्चा खुद ठीक लगे। तो आपने ठीक नहीं लिखा है, गिवन डाटा है उसी के अनुसार लिखना है। टेस्ट के बाद प्रिंट आउट को घर पर ले जाने देंगे नहीं, उसको नहीं लेके जाने दिया जाएगा। आपको उस पर साइन करना है और उस साइन को करते करते आपको चेक करना है क्या ये वही मैटर है जो आपने टाइप किया था। तो इसके बाद गाइज एक पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट से रिलेटेड डाउट किसी ने पूछा कि स्प्रेडशीट के लिए कितना टाइम दिया जाएगा? उसके लिए आपको 10 मिनट दी जाएंगी। तो गाइज ये आपके डाउट्स के आंसर थे। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट मैसेज, जो भी बच्चे 15 तारीख को पहली शिफ्ट में चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के लिए टाइपिंग टेस्ट देंगे तो उनके लिए और कमिंग एग्जाम्स के लिए मैं लास्ट मोमेंट टिप्स के नाम से एक वीडियो बनाऊंगा। तो गाइज वो बहुत बेहतरीन वीडियो है, उसमें मैं बहुत बारीकी से कुछ बातों को बताऊंगा जो आपको टाइपिंग टेस्ट के दौरान ध्यान में रखनी है। गाइज अगर आप उस वीडियो को देखते हैं तो आप उन बच्चों से काफ़ी आगे निकल जाएंगे जिन बच्चों को ये बारीकियों के कारण उनके टाइपिंग टेस्ट फेल हो जाते हैं। तो गाइज ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए। साथ ही साथ अगर कोई भी डाउट अभी भी रह गया है तो कमेंट में आइए, मुझसे पूछिए। और एक बात जो भी है, बाकी की वीडियो भी साथ के साथ देखा करें गाइज, कई बार वही कमेंट बार बार पूछते रहते हैं। तो होप सो यू एंजॉय द वीडियो एंड जय हिंद, ऑल द बेस्ट। आप सभी को टाइपिंग टेस्ट पास करके आना ही है। मैं आपके टाइपिंग टेस्ट तक बिल्कुल साथ हूँ। होप यू एंजॉय द वीडियो। जय हिंद।